सिंपल सा वीडियो है दोस्तों। ये हमने स्ट्रेंजर का 300 वाट का मशीन अपना खुद का रिपेयर किए हुए हैं। देखिए इसमें आवाज़ नहीं आ रही थी, इस वाले आक्स 2 में कनेक्ट तो हो रहा था लेकिन आवाज़ नहीं आ रही थी, तो हमने इसको पूरा अच्छी तरीके से रिपेयर किया। आक्स 1 और ये 2 है, जो कि इसमें हमने ये जो है इसका स्विच है जो कि जाम था, तो इसको हमने तेल से फ्री किया और एक स्विच वहाँ पे है, दोनों को हमने तेल डाल के अच्छे से प्रेस किया, तब जाके इसमें आवाज़ अच्छे से आई। तो कुछ इस तरीके से है। मैं दोस्तों ज़रा इसको देखिए, ये कितना तेज़ आवाज़ आ रहा है। ब्लूटूथ भी काम करने लगा अच्छे तरीके से, यानी कि इसमें जंग लगा हुआ था और हमने इसको अच्छे से इसमें ये वाला तेल यानी सिलाई मशीन का तेल इसमें डालें और फाइनली अच्छी तरीके से वर्क करने लगा। देखिए मैं यहाँ से इसका मोड चेंज करता हूँ। देखिए देखिए तो ये है आक्स 2 और इसमें ब्लूटूथ भी है, एक माइक भी है। कुल मिला के ये अच्छे तरीके से रिपेयर हो चुका है और आप भी इस तरीके से रिपेयर कर सकते हो। ये वाला स्विच अगर नहीं काम करता, ये स्विच बदल दो और इधर ये वाला स्विच बदलना पड़ेगा, तो अच्छी तरीके से रिपेयर हो जाएगा। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है स्ट्रेंजर 316, जो कि अपना खुद का है। और ध्यान दीजिएगा खतरा है यहाँ पे दोस्तों, ये लाइट का तार है, अच्छे से रिपेयर करना। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपना ब्लूटूथ मॉड्यूल सही कर सकते हो। धन्यवाद।